हेलो दोस्तों, हम हैं आपके दोस्त रोस्ट और ये है आपका अपना यूट्यूब चैनल मैंगो मैन। तो दोस्तों फिर से एक और रिएक्शन लेके आ गए हैं जो कि रिसेंटली आप लोगों ने ही हमें सजेस्ट किया है। तो ये खास इसलिए है क्योंकि ये है जोड इंडिया का, और जोड इंडिया मेरा वन ऑफ द फेवरेट मेरा ये यूट्यूब चैनल है। इसके कंटेंट बहुत ही मजेदार होते हैं और काफी क्वालिटी कंटेंट ये प्रोवाइड करता है। तो इसीलिए मैं एक्साइटेड हूँ इस रिएक्शन वीडियो के लिए। तो जल्दी से जान लेते हैं इस वीडियो का टाइटल। वीडियो का टाइटल है टाइप ऑफ स्नीजर्स। तो टाइप ऑफ स्नीजर्स इसका वीडियो है। तो हम सब लोग स्नीज करते हैं, पर कैसे कैसे करते हैं और क्यों क्यों करते हैं और कौन सी सिचुएशन उससे बन जाती है वो सारा इस वीडियो में शायद से बताया गया है। तो हम तो यही सब एक्सपेक्ट कर रहे हैं। तो चलिए फिर देखते हैं क्या है इसमें। शुरू करते हैं रिएक्शन। लेट्स गेट स्टार्टेड। स्टीरियोटाइप। अच्छा, ब्लेस यू, थैंक यू। जी तुम हो, मैं ब्लेस यू नहीं बोला। मैं बोलती हूँ, आप नहीं बोलते। आपको अरे तुम लोग सारे भगवान है। बाय वन गेट वन। समझ आया? आगे से स्टक इन टाइम। अच्छा अच्छी, ये मतलब जब ऐसा तो बहुत फ्रस्ट्रेशन होती है। एकदम ना वो अजीब सी इचनेस होती है ना उसमें। ये रुकी क्या? ले ले। सही म्यूजिक ही निकाले। ओवर रिएक्शन। स्टंट करने लगे दिखते। पंजाबी। Yeah, can I have a peri-peri chicken burger? उसकी गर्लफ्रेंड देख रही। Just because I am honored by the Lord, Habib, you think I'm a bomb? Huh? I say Alhamdulillah, you think I'm terrorist? This is the media, Habib. The media is putting this in your head. Don't you understand? Alhamdulillah. Yeah, you got the तो दोस्तों ये था टाइप्स ऑफ स्नीजर्स। वैसे वीडियो काफी छोटा था, बट काफी छोटे में एकदम पूरा मसाला भरा हुआ था। जो मतलब होते हैं जितने टाइप के सारे भरे हुए थे। तो छोटा बॉम्ब कह सकते हैं इसे। काफी जबरदस्त था। और इसमें मतलब जो वो था कि बंदा जब पूरा स्नीज करता है पूरा माल मसाला बाहर आ जाता, तो वो सबसे फनी मतलब इसका पार्ट था इस वीडियो का। उसकी गर्लफ्रेंड का मजे। ये कौन है? ये मेरे साथ भी है। क्या मंगा था? पेरी पेरी। पेरी पेरी निकल गया। और वो वाला भी था जो पंजाबी में हाचू, मेरे को लगा गुर्रा बोलने वाला पीछे से सही बात है। ऐसे उन्होंने जो भी पार्ट लिया। और वो वाला भी तो वो ऐसे ही करता था, ऐसे डांस। सही में जो लिए वैसे होती। ये सारे पॉइंट तो बेसिक है, हर किसी के साथ होते होंगे। कोई ओवर रिएक्ट करते हैं, हर किसी का अलग अलग तरीका होता है करने का। इसमें एक और स्नीज था जो मतलब मैं सोच पा रहा हूँ क्योंकि मैंने बहुत सारे लोगों को देखा, उनको छींक आएगी पर वो एकदम मुंह दबा लेते और थोड़ा सा करते छू, है ना? मतलब पता ही नहीं चलता कि हाँ कि वो छींक रहे, मतलब पूरा नाक मुंह बंद कर लेंगे। पर बताऊं
ये चीज करना बहुत ही रिस्की होता है, बहुत रिस्की होता है। आपको स्पाइनल की इंजरी हो सकती है, या तो आपको जो पीछे नेक बोन है वहां पे इंजरी हो सकती है। तो इसीलिए ये छींक वीक आती है तो खुल के छींको यार, कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि वो मतलब बॉडी से ऑटोमेटिकली आ रही, तो बॉडी उसको बाहर भेजना चाह रही, क्योंकि उसकी बॉडी के अंदर जरूरत नहीं है, तो इसलिए बॉडी उसको बाहर भेजना चाह रही, तो इसीलिए खुल के छींको। वो भी तो एक के साथ एक फ्री है। किसके साथ? अच्छा, एक के साथ एक फ्री। हाँ होते हैं भाई। वो तभी वो चीखने लग गया ना, तो उसके पास आया तो यार शायद ये भी कुछ फ्री दे नहीं, वो रुक जाता वहीं पे। हमने जितने भी अभी तक इनके जितने भी वीडियो देखे, कुछ भी ओवर नहीं लगा ना, ओवर रिएक्ट वगैरह, यानी कुछ अलग ही टॉपिक लेके हाँ जो होता नहीं होगा। पहले भी इनके वीडियो देखे, वो भी एकदम जो होते हैं वैसे टॉपिक्स लेते, और ये भी ऐसा होता है। कई ऐसे टॉपिक्स तो हमारे साथ भी हो चुके होंगे। बिल्कुल दोस्तों, अगर आपको हमारा रिएक्शन अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों में शेयर कीजिए, और जो लोग हमारा चैनल फर्स्ट टाइम देख रहे हैं वो चैनल सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन भी दबाएं ताकि आपको सारे वीडियोस ऐसे ही मिलते रहे। गाइस प्लीज चैनल जरूर सब्सक्राइब करना। आई होप आपने इस चैनल पहले ही सब्सक्राइब कर दिया होगा। बिल्कुल बिल्कुल, उम्मीद तो है। तो फिर दोस्तों चलते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन गुड बाय।